अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं उमरी रामन। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओएससी ऑटोज़। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आएगी। आज जो मेरा टॉपिक है वो रियर शाफ्ट के हवाले से। अक्सर कर मोटरसाइकिल के जो रियर शाफ्ट हैं वो आवाज़ करते हैं, ये जंप वगैरह में किच किच का आवाज़ करते हैं। तो ये आवाज़ आप किस तरह बंद कर सकते हैं, वो भी आप खुद आवाज़ कैसे बंद कर सकते हैं, आपको किसी मैकेनिक के पास भी ना जाना पड़े, वो भी आप खुद अपने घर पर ही रियर जो शाख है उसका आवाज़ आप कैसे बंद कर सकते हैं, ये आज मैं आपके लिए बेस्ट टॉपिक लेके आया हूं। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप शुरू से लेकर आखिर तक देखेंगे, ताकि जो मैं तरीका आपको रियर शाख के हवाले से बता रहा हूं वो आसानी से आपको समझ आ सके। अक्सर कर जब रियर शाख आवाज़ करते हैं तो आप मैकेनिक के पास जाते हैं, तो मैकेनिक जो है वो आपसे 250 से 300 रुपये लेता है, रियर शाख का आवाज़ बंद करके देता है। तो आप अगर 250 या 300 बचाना चाहते हैं तो आप किस तरह हम बचाएंगे और इस रियर शाख का आप आवाज़ कैसे ख़त्म कर सकते हैं, तो आज मैं आपको बेहतरीन तरीका बताने जा रहा हूं। अक्सर कर रियर शाख आवाज़ तब करते हैं जब हम मोटरसाइकिल को सर्विस करवाते हैं या बारिश में चली हुई होती है या काफ़ी दिनों से हम इसको जो है वो ऑयल से लुब्रिकेट नहीं करते, तो उस टाइम ये रियर शाख आवाज़ करते हैं। तो ये आवाज़ आप कैसे बंद कर सकते हैं, और आपको ये भी तरीका बताऊंगा अगर आपके रियर शाख की वजह से ये जो मारी गार्ड के अंदर व्हील लगता है तो उसको भी आप किस तरह हल कर सकते हैं। इंशाल्लाह वो भी मैं वीडियो बनाऊंगा, आप बग़ैर ख़र्चे के ये शाख कैसे बना सकते हैं। लेकिन जो अब मैं तरीका बता रहा हूँ ये बेस्ट तरीका बता रहा हूँ। आप अपने मोटरसाइकिल के जो पिछले शाख होते हैं जिसको हम रियर शाख कहते हैं, तो उसका आवाज़ आप बग़ैर खोले कैसे बंद कर सकते हैं, बग़ैर किसी मैकेनिक के पास जाए इसका आवाज़ कैसे ख़त्म कर सकते हैं, ये सारी डिस्कस हम इसी वीडियो में करेंगे और आपको करके भी दिखाएंगे कि आप किस तरीके से इस रियर शाख का जो आवाज़ है वो बंद कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसी वीडियो को आप लाइक भी कर दें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार भी करें। तो काइंडली मेरी एक और भी गुजारिश है, अगर मेरे इस चैनल पे न्यू व्यूवर आए हैं वो भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जो न्यू मैकेनिक आए हैं वो भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अब जो है मैं आपको रियर शाख का आवाज़ ख़त्म करने का जो तरीका बता रहा हूं वो बिल्कुल ही आसान तरीका है। आप आसानी से रियर शाख का जो आवाज़ है वो ख़त्म कर सकते हैं, लेकिन आपके पास क्या क्या चीज़ होनी चाहिए जिससे आप रियर शाख का जो आवाज़ है वो ख़त्म कर सकते हैं। तो चलते हैं मेन टॉपिक की तरफ, आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि आप किस तरह रियर शाख का जो आवाज़ है वो ख़त्म कर सकते हैं। तो ये देखें मेरे पास स्क्रू ड्राइवर है जिसको हम पेचकश कहते हैं। तो एक ये आपके पास होना चाहिए, क्योंकि ये पेचकश हर घर में मौजूद होता है और हर किसी के पास होता है। तो ये आपको एक लेना होगा और आप बग़ैर शाख खोले आवाज़ जो है वो बिल्कुल ही ख़त्म कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं ये शाख है, इसी को आप किस तरह जो है ये पेचकश देना है और किस तरह आवाज़ बंद करना है। तो ये देख सकते हैं ये मेरे पास एक नीडल है जिसको हम सोरंज कहते हैं। ये आपके पास नीडल होना चाहिए, इसके अंदर आपने ऑयल जो है वो भर लेना है। तो आप इसी नीडल की मदद और इसी पेचकश की मदद से बग़ैर शाख खोले आप आवाज़ बंद कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो ये आवाज़ आप आसानी से बंद कर सकते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, इसी तरह इसी शाख को पकड़कर इस तरह इसको जैसे ही आप नीचे दबाएंगे तो ये पेचकश अंदर चला जाएगा। तो आपने पेचकश को घुमाकर इसी शाख को जो है नीचे कर लेना है। ये चेक करें, मैं इसी तरह आपको ये दिखा रहा हूँ। तो इसी तरह आपने शाख को खींचकर पेचकश अंदर दे के फिर आपको पेचकश जो है वो घुमा लेना है। ये चेक करें, इसी तरह मैं आपको ऑलरेडी दिखा रहा हूँ। इसी तरह आप शाख के अंदर जो है वो पेचकश दे देना है। ये देख सकते हैं शाख के अंदर गैप आ गया है बिल्कुल, और आप इसी से जो है वो ऑयल दे सकते हैं। मैं आपको आसान सा तरीका बता रहा हूँ, ये चेक करें। इसी तरह अब आप बिल्कुल ही साफ़ देख रहे हैं। तो इसी तरह आपने पेचकश को जो है वो घुमा लेना है, जैसे ये मैं घुमा रहा हूँ। इसी तरह घुमाने के बाद आपने जो न्यूडल में ऑयल भरा है उसी से आप जो है शाख को इस तरह ऑयल देना है। जैसे ही आप इसी तरह ऑयल देंगे तो ये जो इसके अंदर स्प्रिंग होते हैं ये सारे ऑयल के साथ लुब्रिकेट हो जाएंगे और रियर शाख का जो आवाज़ है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा। तो इसी तरह सेम दूसरी शाख में भी आप ऑयल दे सकते हैं, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। ये चेक करें, इसी तरह आपने चौगोल जो है इसके अंदर ऑयल दे देना है और शाख को जो है नीचे की तरफ दबा के आपने ऑयल देना है। तो ये ऑयल जो है स्प्रिंग के अंदर चला जाएगा। स्प्रिंग के अंदर जाने से
ریئر شاک کا جو آواز ہے وہ بالکل ہی ختم ہو جائے گا اور آپ کو میکینک کے پاس بھی نہیں جانا پڑے گا اور آپ کے جو 300 روپے ہیں وہ بھی بچ جائیں گے۔ تو اسی طرح آپ اپنی ریئر شاک کا جو آواز ہے وہ بالکل ہی ختم کر سکتے ہیں، اور ایک نیڈل ہونا چاہیے اور ایک پیچکش ہونا چاہیے، تو اسی سے آپ آواز جو ہے وہ آسانی سے بند کر سکتے ہیں اور اپنے موٹر سائیکل کی جو ریئر شاک ہے وہ بالکل نرم بھی بنا سکتے ہیں۔ ریئر شاک کو آئل دینے سے یہ بھی فائدہ ہوتا ہے کہ اسپرنگ جو خشک ہو جاتے ہیں، ہارڈ ہو جاتے ہیں، وہ جلدی ٹوٹ بھی جاتے ہیں، لیکن جب آپ اس کو آئل دیں گے یا گریس دیں گے تو یہ شاک کے جو اسپرنگ ہے یہ آواز بھی نہیں کریں گے اور ٹوٹیں گے بھی نہیں، بالکل ہی اچھے طریقے سے یہ شاک کے اندر آئل چلا جائے گا اور شاک جو ہے وہ بالکل ہی نرم ہو جائے گے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو اسی ویڈیو کو آپ نے لائک کرنا ہے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی کرنا ہے۔ تو یہ طریقہ ہے ریئر شاک کو آئل دینے کا، بغیر کھولے اور بغیر کسی میکینک کے پاس جائے۔ اسی طرح آپ نے جو ہے ریئر شاک کا آواز بالکل ہی آسانی سے بند کر سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسی ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی کریں اور میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو اسی ویڈیو کے ساتھ اویسی آٹوز کو دیجیے اجازت، ملتے رہیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ